आपका स्टार्टर भी अगर इस तरह से आवाज़ करता है तो उसको आप घर पर कैसे मात्र 10 मिनट में कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए मैं चला के दिखा देता हूँ किस तरह से ये आवाज़ कर रहा है अभी। तो अभी आपने देखा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है ये, और आवाज़ बहुत ही अटपटी और बेसुरी सी लग रही है। तो इसको आप घर पर कैसे रिपेयर कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में दोस्तों इसी के बारे में हम प्रैक्टिकली आपको लाइव ठीक करके दिखाएंगे स्टार्टर को। तो सबसे पहले दोस्तों हमको लाइट के कनेक्शन को खोल लेना है। यहाँ से ऊपर से दोस्तों लाइट सप्लाई हो रही है इसमें, तो तीनों कटआउट से हम पहले लाइट की सप्लाई को बंद करेंगे, फिर इसको रिपेयर करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बिना किसी से अलग कर लिया है, तो अभी स्टार्टर बिल्कुल फ्री है और अब इसको दोस्तों हम करते हैं रिपेयर। तो सबसे पहले दोस्तों जो ये आप देख सकते हैं झूला, तो इसको हमें खोलना है, तो इसको हम पहले खोल लेते हैं। तो इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं जो पत्तियां हैं इनमें जंग लग चुका है। पत्तियों में देख सकते हैं ब्लैक ब्लैक बिल्कुल कार्बन आ चुका है दोनों साइड से, और इसकी कॉइल पे भी कार्बन है यहाँ पर नीचे, और इसमें जो मैग्नेट है उस पर भी आप देख सकते हैं कार्बन आ चुका है, जिस वजह से ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कर रहा है। तो इसको दोस्तों हम साफ़ करेंगे। साफ़ करने के लिए आपको ज़रूरत होगी एक ख़राब कोई सा भी टूथब्रश, जो कि यूज़ में नहीं लेते हैं वो आप ले सकते हैं, और थोड़ा सा इसके लिए ज़रूरत होगी हमें पेट्रोल की, क्योंकि पेट्रोल से दोस्तों इसको साफ़ करने में बहुत ही आसानी रहेगी। अगर पेट्रोल ना हो तो आप केरोसिन ले सकते हैं। तो ब्रश को थोड़ा सा हम पेट्रोल में भिगो लेंगे और फिर जो है इस मैग्नेट को नीचे से साफ़ करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का हल्का कार्बन आप देख सकते हैं, तो इसकी वजह से दोस्तों ये ज़्यादा आवाज़ करता है। तो इसको दोस्तों पेट्रोल से अच्छे से साफ़ करेंगे ताकि कार्बन पूरा हट जाए इससे। और इन पत्तियों पर भी आप देख सकते हो दोस्तों, 3 पत्तियां बिल्कुल जो काली पड़ चुकी है। इनको सबसे पहले हम साफ़ करेंगे, क्योंकि दोस्तों करंट की जो सप्लाई होती है इन्हीं से होती है, और करंट दोस्तों बराबर ना मिलने के कारण ही इनमें कार्बन आता है, और स्टार्टर जो है आपका ज़्यादा आवाज़ करने लगता है और जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इनको दोस्तों समय समय पर साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इनको दोस्तों थोड़ा सा अच्छे से साफ़ करने के लिए हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप टेस्टर की सहायता से इनको बाहर निकाल सकते हैं। फिर दोस्तों इस तरह का आपको रेतमाल लेना है, जो कि इनसे आपको साफ़ करने में आसानी रहेगी पत्तियों को। हाँ जी दोस्तों, हमने इनको अच्छे से साफ़ कर दिया है। जो ऊपर का जो दोस्तों ये वाला जो पॉइंट है आप देख सकते हैं, इनको अच्छे से साफ़ करना है। तो अभी आप देख सकते हैं सभी में बिल्कुल कॉपर दिखने लग गया है, ब्लैक ब्लैक जो था कार्बन वो पूरा हट गया है। और अब दोस्तों हम इसको जो है वापस से चूल्हे के अंदर फिट कर देते हैं इस तरह से। तो चूल्हा दोस्तों आप जो है हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। और अब दोस्तों हम थोड़ा सा स्टार्टर को भी देख लेते हैं। तो स्टार्टर में दोस्तों जो आप ये वाली जो कॉइल देख रहे हैं, इसके नीचे भी हल्का सा कार्बन आ रहा है। तो इसको थोड़ा सा सबसे पहले हम पेट्रोल से साफ़ करते हैं यहाँ पर। तो कॉइल भी दोस्तों हमारी नीचे से बिल्कुल आप देख सकते हैं साफ़ हो चुकी है। और अब दोस्तों आखिरी काम इसमें करना है, जो ऊपर की जो पत्तियाँ हैं ये वाली आप देख सकते हैं इस कॉइल के नीचे, यहाँ से जो करंट की सप्लाई होती है यहाँ पर बिल्कुल ब्लैक ब्लैक हो चुके हैं। तो इनको पूरा हम खोलेंगे सबसे पहले और फिर इनकी सफाई करते हैं। तो इसको दोस्तों हमने स्टार्टर से अलग कर दिया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर की तरफ से बिल्कुल जो है इसके भी कार्बन आ चुका है पूरी तरह से।
तो इसके पीछे दोस्तों नटों को खोलने के लिए स्क्रू दिए हैं। तो यहाँ से इसको हम सभी पत्तियों को हमने अच्छे से साफ़ सफाई करके फिट कर दिया है। और अब दोस्तों इस पर लगाते हैं हम ग्रीस। ग्रीस की जगह अगर आप ऑयल हो तो ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों ऑयल की बजाय थोड़ा सा ग्रीस अच्छा रहता है, क्योंकि दोस्तों ये लंबे समय तक इसकी चिकनाहट रहती है। तो ग्रीस अगर लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ब्रश पर थोड़ा थोड़ा सा लेकर इस तरह से आप सभी पत्तियों पर लगा हो चुका है। और अब दोस्तों थोड़ा सा हम कटआउट को देख लेते हैं। कटआउट में दोस्तों जो आप फ्यूज लगाते हैं वो बिल्कुल पतलादार होना चाहिए। और इसमें भी दोस्तों हम थोड़ा सा ग्रीस लगा देते हैं ताकि करंट की जो सप्लाई है वो अच्छे से हो इनमें। सो फाइनली दोस्तों पूरा स्टार्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। और अब दोस्तों इसको लगाते हैं मोटर पर और फिर चला। सो फाइनली दोस्तों हमने जो मोटर की जो वायरिंग है उसको भी निकाल के नए वायर निकाल दिए मुँह इसमें, और सप्लाई को इसमें जोड़ दिया है। और अब इसमें दोस्तों लगा देते हैं कटआउट और फिर देखते हैं मोटर को चलाकर कि क्या कंडीशन रहती है, आवाज़ कम हुई कि नहीं हुई हमारी। तो पावर यहाँ पर आ चुकी है, ऑटो स्विच में आप देख सकते चल चुकी है। तो अब चलाते हैं मोटर को। तो देख सकते हैं बिल्कुल साइलेंट है हमारा स्टार्टर, और बिल्कुल नए जैसे स्टार्टर की आवाज़ आ रही है इसमें से। और मोटर जो है हमारी चल चुकी है, देख सकते हैं आप मोटर अभी हमारी चालू हो चुकी है। और चलिए दोस्तों मैं आपको स्टार्टर दिखाता हूँ, जो कि दोस्तों बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है। जो नया स्टार्टर होता है उसी तरह से बिल्कुल काम कर रहा है ये। और इस तरह से दोस्तों सिर्फ 10 से 15 मिनट में आप घर पर स्टार्टर को ठीक कर सकते हैं जो ज़्यादा आवाज़ करता है। और ज़्यादा आवाज़ करने का कारण दोस्तों इसमें यही रहता है कि जो वोल्टेज की कमी रहती है उस वजह से पत्तियों में जंग आ जाता है, मतलब बराबर वोल्टेज नहीं मिल पाते हैं मोटर को, तो स्पार्किंग होने लग जाती है या कार्बन आ जाता है, तो उस वजह से आवाज़ ज़्यादा करने लग जाता है। इस तरह से दोस्तों आप समय समय पर स्टार्टर को रिपेयर करते रहें तो मोटर जलने का चांस कम रहेगा और मोटर तक करंट की सप्लाई सही से होती रहेगी। तो आज की वीडियो दोस्तों इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।